तो फ्रेंड्स, ये अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। और ये नोकिया X6, जैसे मैंने आपको बताया डिलीवरी से आया ये, एड्रेस वगैरह ये मेरा, और ये जितना भी मैनेजमेंट है नोकिया एक्सप्रेस का ये HMD से मैनेज होता है और उन्हीं के थ्रू ही ये सब कुछ आता है। तो जैसे ही आप पेमेंट करते हो तो सेकंड डे मेरे को मैसेज भी आ गया था कि आपका जो मोबाइल है वो शिपमेंट के लिए रेडी है, और एयरवे बिल नंबर आ गया था सब कुछ मेरे को। तो सेकंड डे एंड थर्ड डे मेरे को ये भी आ गया था कि आपकी ट्रैकिंग स्टार्ट हो गई है और परसों तक आपको मिल जाएगा। अभी मैं खोलने लगा हूँ। ये यहाँ से खोला पड़ा है। तो इस पे ये वाली सील लगी हुई है, बाकी ये बॉक्स है कार्टून टाइप का, छोटा सा कार्टून है, और इस पे ये वाली टेप लगी हुई है, शायद कंपनी के साइड से ही लगा हो। इसे मैं यहाँ से खुल जाएगा।